अस्सलाम वालेकुम जी। पिंबरवाली नाली से लाइव आपको दिखा रहे हैं 3 सितंबर 2 के जितने गांव में सारे अंदर लेता हुआ पानी गुजर रहा है। इधर से आप देख रहे हैं घर सारे अंदर डूब गए हैं, कबूतर वगैरह काफ़ी नुकसान हो गया। वो दूर तक काफ़ी ज़्यादा जो दूर आपको नज़र आ रहे हैं सारे ज़्यादा से होता हुआ पानी आ गया। गुजरात के इर्द गिर्द तमाम छोटे देहात पानी की लपेट में आ गए हैं। अभी रेस्क्यू टीमें पुलिस वगैरह सारे इधर आ गए हैं। काफ़ी लोगों की तादाद फैमिली समेत सारे पानी देख रहे हैं, लेकिन अभी लोग भी इनको मना कर रहे हैं। हमने भी काफ़ी मना किया, पुलिस भी मना कर रही है, लेकिन फिलहाल तो लोग मना नहीं हो रहे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रश पड़ा हुआ है। लोगों का फैमिलियाँ भी आ गई हैं, तराने काफ़ी ज़्यादा वो सारे जो गाँव में सारे ज़िले आप आ गए हुए हैं। तकरीबन पुल के साथ पानी लग गया, बिल्कुल बराबर हो रहा पानी। गिर के आ रही हैं, लकड़ियाँ वगैरह चीज़ें आ रही हैं, उनको पकड़ने के लिए काफ़ी लोग खड़े हैं, जानवर आ रहे हैं, उनको रेस्क्यू करने के लिए काफ़ी टीमें खड़ी हैं। लेकिन पानी की स्पीड इतनी तेज़ है कि अभी तक कोई पानी में कदम रखने को तैयार नहीं है, तो लोगों को मना